المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى أنه قال باب فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد المسندي قال حدثنا أبو روح الحرمي بن عمارة قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد قال سمعت أبي يحدث عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. باب فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. یہ باب اس آیت کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں تو ان کا راستہ چھوڑ دو. یہ سورۃ توبہ کی 5 نمبر والی آیت ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اوپر جو ابواب قائم کیے ہیں ان میں آپ دیکھتے آ رہے ہیں کہ وہ اعمال کی اہمیت پر زور دے رہے ہیں. مختلف انداز سے اعمال کی اہمیت، اس کی ضرورت اور اس کی افادیت کو بیان کرنا چاہتے ہیں. اس سے پہلے والے باب میں بھی آیا الحیاء من الایمان، ایمان میں حیا بھی داخل ہے یا وہ حیا کا شعبہ ہے. معلوم ہوا کہ بڑی اہمیت ہے اس کو. اسی طرح اور ابواب بھی آپ اوپر سے پڑھتے چلے آئے. چونکہ پورا زور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا یہاں پر اس پر ہے کہ ایمان میں اعمال کو داخل مانا جائے. ہاں، حیثیت الگ، ایمان کے اندر اعمال کو بحیثیت جزء تقویمی مانے یا جزء تکمیلی مانے، یہ تو بحث آپ نے پڑھ لی. لیکن بہرحال یہ بتانا چاہتے ہیں کہ مرجیہ کا یہ کہنا کہ ایمان کے بعد اعمال کی کوئی ضرورت نہیں، اس کی کوئی اہمیت نہیں، یہ بات انتہائی سخت مضر ہے اور ایمان کو خطرے میں ڈالنے والی. یہی ان کا اوپر سے زور چلا رہا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں. اور یہاں جو باب قائم کیا ہے اس کا بھی دراصل یہی مقصد ہے. اس میں بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر ایمان کے ساتھ اعمال کو ایک درجے میں رکھا ہے. ایمان اور اعمال کو ایک درجے میں رکھا، بالخصوص نماز و زکوٰۃ. اس سے اس کی اہمیت معلوم ہو رہی ہے کہ ایمان جیسا انتہائی ضروری اور اہم ترین عقیدہ ہے، اسی طریقے پر نماز اور زکوٰۃ یہ بھی بہت ہی اہم عبادتیں ہیں اور ان کا ایمان کے ساتھ انتہائی گہرا تعلق ہے. یہ بتانا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو. اس کے لیے انہوں نے باب قائم کیا اور اس تقریر سے اوپر سے اس کی مناسبت سمجھ میں آ گئی اور یہ بھی سمجھ میں آ گیا کہ مقصد باب کیا ہے. یہاں پر امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس باب میں ایک لفظ یہاں محذوف ہے،
باب في تفسير قوله تعالى فإن تابوا أقاموا الصلاة إلى آخره. یہ باب ہے اللہ کے اس قول اور ارشاد کی تفسیر میں. اور وہ کہتے ہیں کہ اس حدیث اس آیت کی تفسیر میں امام بخاری نے حدیث پیش کی ہے جو آگے آ رہی ہے. وہ حدیث پاک قرآن کریم کی تفسیر ہے. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ علامہ عینی شارح بخاری نے علامہ ابن حجر کی اس بات پر رد کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ کہنا ٹھیک نہیں ہے جو ابن حجر کہہ رہے. باب فی تفسیر قولہ تعالی, وہ کہتے ہیں یہ کون سا تفسیر کا باب ہے, تفسیر کے ابواب تو آگے آ رہے, تفسیر تو امام بخاری وہاں کریں گے, یہاں امام بخاری کیوں تفسیر کریں گے. اس وجہ سے ابن حجر کا یہ کہنا ٹھیک نہیں ہے کہ یہ باب فی تفسیر قولہ تعالی یہ یہاں محذوف ہے اور امام بخاری تفسیر بیان کرنا چاہتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک نہیں. لیکن ہمیں تو ایسا لگتا ہے کہ خود عینی کی بات ٹھیک نہیں ہے, اس لیے کہ امام بخاری نے تفسیری ابواب میں تفسیر تو بیان کی ہے, لیکن کیا انہوں نے یہ بھی اہتمام و التزام کیا ہے کہ تفسیر کسی اور جگہ نہیں کریں گے؟ وہ تو مستقل باب ہیں, مستقل ابواب ہیں, مستقل ایک کتاب ہے تفسیر کی, وہاں پہ بیان کریں گے. لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑا ہی ہے کہ کسی اور جگہ کسی آیت کی تفسیر نہیں کریں گے. ہو سکتا ہے کہ وہ نماز کے ابواب میں نماز کی کسی آیت کی تفسیر کر دیں, زکوٰۃ کے ابواب میں زکوٰۃ کی کسی آیت کی تفسیر بیان کر دیں, اسی طریقے پر اور ابواب میں کوئی آیت اس سے متعلق آئی ہے تو اس کی تفسیر لے آئیں. یہاں بھی اسی طریقے پر امام بخاری نے اس آیت کریمہ کو اس لیے پیش کیا ہے کہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حدیث سے اس کا کیا مفہوم نکلتا ہے, کیا مقصد معلوم ہوتا ہے, اس کی کیا شرح نکلتی ہے. اور پھر اسی سے وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ایمان جتنا اہم ہے اسی طریقے پر نماز بھی اور زکوٰۃ بھی بڑی اہمیت والی چیز ہے, اس سے صرف نظر نہیں کر سکتے. اب دیکھیے کہ کیا آ رہا ہے آگے. پہلے تو قرآن کی آیت فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ. اگر یہ کافر اور مشرک لوگ توبہ کر لے, اور ظاہر ہے کہ کافر اور مشرک کے توبہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ اپنے کفر سے اور شرک سے توبہ کر لے, ایمان لے آئے, تو فَإِن تَابُوا کا مطلب ہوا کہ فَإِن آمَنُوا, اگر یہ کافر اور مشرک لوگ ایمان لائیں. اس لیے کہ توبہ عن الکفر اور توبہ عن الشرک کا حاصل اور خلاصہ یہی ہے کہ ایمان لانا. اگر ایک آدمی کہتا ہے کہ میں توبہ کرتا ہوں کفر سے, تو مطلب یہ ہے کہ وہ ایمان لاتا ہے, اللہ کو مانتا ہے, اللہ کی باتوں کو مانتا ہے, نبیوں کو مانتا ہے, رسولوں کو مانتا ہے. اور ایک آدمی شرک سے توبہ کرتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ میں شرک سے توبہ کرتا ہوں, اب سے اللہ کی وحدانیت کو مانتا ہوں. اس لیے فَإِن تَابُوا کا معنی ہوا فَإِن آمَنُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ ادا کرے. اب دیکھو اللہ تعالیٰ نے پہلے تو فَإِن تَابُوا کہہ کر ایمان کا ذکر کیا, اس کے فوری بعد اسی پر عطف کرتے ہوئے نماز اور زکوٰۃ کا ذکر کیا, ایک دوسرے کو ایک دوسرے پر عطف کیا. اس سے اہمیت سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ ایمان جیسا ضروری, اسی طریقے پر نماز ضروری, اسی طریقے پر زکوٰۃ ضروری, ان کے اندر فرق نہیں کیا جا سکتا. امام بخاری بتانا چاہتے ہیں نماز اور زکوٰۃ کی بڑی اہمیت ہے دین کے اندر, اور اس کو بھی اسی درجے میں رکھا گیا ہے. یہ ہے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ. آگے جو کہا فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ, اگر وہ ایسا کر لیں تو ان کا راستہ چھوڑ دو, ان کو جانے دو, ان کو نہ پکڑو, ان کو نہ چھیڑو, ان کے ساتھ کوئی بدسلوکی نہ کرو. اس سے پہلے یہ کہا گیا ہے, یہ جنگ کے حالات کے بارے میں ہے. یہاں پر یہ سمجھ لیجئے, اس سے پہلے جو آیت آ رہی ہے
इसमें है फैजन सलखल अशहुरुल हुरुम फक्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम वखुजूहुम वहसुरूहुम वक़ुदू लहुम कुल्ल मरसद फइन ताबू वअक़ामुस सलात वआतउस ज़कात फखल्लू सबीलहुम। अगर अशहुरे हुरुम गुजर जाए तो मुशरिकीन जहां भी मिले उनको कत्ल कर दो। बहुत सारे बेवकूफ लोग जो दीन को नहीं समझते, कुरान को नहीं समझते, लेकिन मुताला करते हैं अपने तौर से, न सियाक को जानते हैं न सबाक को जानते हैं। वो इसका मतलब ये समझते हैं कि जहां भी कोई मुशरिक मिले तो पकड़ के कत्ल कर दो। इसे कि अल्लाह कह रहे हैं फक्तुलुल मुशरिकीन। चुनाचे आजकल बहुत सारे हिंदू तबके के लोग और ईसाई लोग और मुख्तलिफ किस्म के लोग ये बात उछालते रहते हैं, उड़ाते रहते हैं, और इसी को लेकर वो वसीम रजवी ने भी एक मसला खड़ा कर दिया और कहा कि कुरान के अंदर 26 आयतें हैं, उसको निकाल देनी चाहिए। ये सब क्या है, न समझी की बुनियाद पर है। ये आयत मुतलक हर दौर, हर मौके और हर जायज जमाने के लिए नहीं है, ये जिहाद के वाकियात हैं, जिहाद के मसाइल हैं। एक जगह पर मुसलमानों की काफिरों की जंग हो रही, आपस के अंदर में टकराव चल रहा हो, ऐसे वाकियात के सिलसिले में, ऐसे हालात के सिलसिले में यह बताया गया है कि फक्तुलुल मुशरिकीन हैसु वजदतुमूहुम, जब वो तुम्हारे मुकाबिल हैं तो जहां भी तुम्हें मौका मिले उनको खत्म करो, कत्ल करो, इसलिए कि वो तुमको मार रहे हैं, तुम उनको मारेंगे। ये कौन सी अकलमंदी की बात है कि कोई कहने लगे कि वो तुमको मारने आए तो तुम जो है बंगड़ियां पहन के बैठ जाओ, है ना? ये तो कोई अकलमंदी की बात नहीं हो, कोई जो है किसी दुनिया के कानून के अंदर भी नहीं, और किसी जो है इंसानी तबके के अंदर ऐसा मिजाज नहीं हो सकता। हर आदमी, हर मिजाज का आदमी यही समझेगा कि अगर मेरे ऊपर हमला हो रहा है तो मुझे भी जवाब देना। तो इसमें कहा अशहुरे हुरुम में तो नहीं, मना है। अशहुरे हुरुम गुजर जाए तो फिर जहां भी वो मिले यानी तुम्हारे मुकाबले आकर हो तो वहां पर तुम उनको मारो, वखुजूहुम और उनको पकड़ लो, वहसुरूहुम और उनको महसूर कर दो, वक़ुदू लहुम कुल्ल मरसद और हर जगह जहां भी तुम उनकी निगरानी कर सकते हो निगरानी करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे ऊपर हमला कर दें। ये उसूल बताया है, सिखाया है, जंग का उसूल है, जंग का तरीका है। इस्लाम के अंदर हर चीज बताई गई है, उसके अंदर ये भी बताया गया। और फिर जिनको पकड़ लिया गया या जिनके साथ मामला किया गया उनके बारे में कहते हैं फइन ताबू, अगर वो तौबा कर लें अपने कुफ्र से, शिर्क से, वह अकामुस्सलात वआतुज़्ज़का नमाज कायम करें और ज़कात दें, फखल्लु सबीलहुम तो फिर उनका रास्ता छोड़ दो, जाने दो। यह है आयत करीमा। तो यह बात जहन में रहनी चाहिए कि यह अलल इतलाक नहीं कहा गया है, बल्कि हालात जिहाद के मौके की तालीम है। उस मौके पर ऐसे हालात पेश आए तो तुमको ये करना चाहिए और जो तुमको मिले उनको पकड़ लेना चाहिए और निगरानी रखनी चाहिए, यानी अपने हालात के सिलसिले में मुतयक्किज़ और बेदार रहना चाहिए, तुम्हारे ऊपर कोई हमला ना हो सके। और उसमें यह भी है कि अगर वो ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं तो उनका रास्ता छोड़ दो, जाने दो, तुम्हारे भाई। अब यहां इमाम बुखारी इस्तदलाल ये करना चाहते हैं कि देखो ईमान के साथ अल्लाह ने यह भी कहा अकामुस्सला वआतुज़्ज़का, सिर्फ ये नहीं कहा फइन ताबू फखल्लु सबीलहुम, अगर ईमान लाए तो छोड़ दो, नहीं, नमाज का भी जिक्र किया, जकात का भी जिक्र किया। मालूम क्या हुआ, ईमान की जैसे अहमियत है इसी तरीके पर नमाज और जकात की भी अहमियत है। अगर इसकी अहमियत ना होती तो अल्लाह यह क्यों कहते। यह है इमाम बुखारी का कहना और यह बात बिल्कुल सही है, इसमें कौन सा शक है, कौन सा शुबा है। अब इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसके लिए दलील में या यूं कहिए कि कुरान करीम की इस आयत की तशरीह में एक हदीस जिक्र फरमा दी। वह हदीस ये है जो हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह से मरवी है,
अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं अन्न रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله ويقيم الصلاه ويؤتوا الزكاه فاذا فعلوا ذلك اصموا مني دماءهم واموالهم الا بحق الاسلام وحسابهم على الله मुझको हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से उसी वक्त तक किताल करूं जिहाद करूं या मैं उसी वक्त तक का जो जुमला इसमें बढ़ा रहा हूं ये बड़ा माना खेज है, याद रखिए इसको, उसकी तशरीह करूंगा आगे क्यों बढ़ाया। उमेर तो अन्नु कातिल अन्नास, मुझको हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से उसी वक्त तक किताल और जिहाद करूं हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, जब तक कि वो शहादत न दे इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। वयुकीमुस्सलाह वयूतुस्सका, और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें। फ़ैज़ा फ़अलू ज़ालिका, और अगर ये लोग ये काम कर लें असमू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम, तो उन्होंने अपनी जानों और अपने मालों को महफूज कर लिया। इल्ला बिहक्किल इस्लाम, मगर इस्लाम के हक की वजह से। वो हिसाबुहुम अलल्लाह, और उनका हिसाब अल्लाह पर है। इमाम बुखारी हदीस लाकर कुरान करीम की ऊपर वाली आयत की तशरीह और तफसीर कर रहे, इसलिए कि इसके अंदर भी वही बातें बयान की गई। ऊपर जिहाद का हुक्म आया, फिर आगे कहा फइन ताबू व अकामुस्सला व आताउ ज़का। यहां अल्लाह के नबी कहते उमेर तो अनुकातिल नास, ये जिहाद है, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से जिहाद करूं। कब तक? जब तक कि वो शहादत न दे इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। ये ईमान का इसमें जो जिक्र आया, शहादतैन का जो जिक्र आया, ये तफसीर है ताबू की। फइन ताबू, मैंने ऊपर अर्ज कर दिया था ना, कुफर से तौबा का मतलब है ईमान लाना, शिर्क से तौबा का मतलब है तौहीद को मान लेना। तो फइन ताबू का मतलब हुआ ईमान लाना, उसी को यहां हुजूर कह रहे हैं। हत्ता यशहदू अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, बात एक ही हुई कि नहीं हुई? यही ईमान है। तो आयत में फइन ताबू जो आया उसकी जगह ये तफसीर हो गई उसकी। आगे है वयुकीमुस्सलाता वयूतुज़्ज़का, ये दो बातें वहां भी हैं। फइन ताबू अकामुस्सलाता व आताउज़्ज़का, सेगे का फर्क है, बाकी मजमून एक ही है। तो अल्लाह के नबी ने कहा मुझे उसी वक्त तक लोगों से कितालो जिहाद का हुक्म है जब तक के ये शहादतैन का इकरार न करे और नमाज ना पढ़े, जकात ना दे, और अगर ये जकात दे, रोजा और जो है नमाज पढ़े और ईमान ले आए, तो फिर फइज़ा फ़अलू ज़ालिक, अगर वो ऐसा कर लेते हैं, असमू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम, तो उन्होंने मेरी तरफ से अपने जानों को मालों को महफूज कर लिया, यानी हम उनसे कुछ भी अब तारुज नहीं करेंगे। ये तफसीर है खल्लू सबीलहुम की, समझ में आया? फखल्लू सबीलो, उनका रास्ता छोड़ दो, जाने दो उनको, उनसे तारुज ना करो, उनसे छेड़छाड़ ना करो, और उनको कोई अजियत और तकलीफ ना दो। जो वहां अल्लाह ने कहा फखल्लू सबीलो, यहां अल्लाह के नबी कह रहे असमू मिन्नी दिमाहुम व अमवालहुम, तो तफसीर हो गई कि नहीं हो गई? भाई मुकम्मल तफसीर आयत करीमा की इस हदीस पाक ने कर दी। इसके अंदर दो जुमलों का इजाफा है, इल्ला बिहक्किल इस्लाम, उनके जानो माल महफूज हो गए मगर इस्लाम के हक की वजह से। यानी अगर कोई शख्स मुसलमान है, उसकी जानो माल महफूज है, हमारी तरफ से कुछ भी उसको अजियत और तकलीफ नहीं दी जाएगी, मगर कोई इस्लाम का हक निकल आए, तो हो सकता है कि फिर उसको कत्ल भी किया जाए। मिसाल के तौर पर किसी ने जिना का इर्तिकाब कर लिया, या किसी ने किसी और को बेवजह कत्ल कर दिया,
या ये कि मुर्तद हो गया, ये तीन वजह होती हैं जिसकी वजह से उसका कत्ल इस्लाम के अंदर जायज ही नहीं, वाजिब हो जाता है। एक आदमी ने जिना के इर्तिकाब किया, शादीशुदा होने के बावजूद उसे संसार किया जाएगा। और जो आदमी किसी को बेवजह कत्ल कर दे तो किसास के अंदर उसको भी कत्ल किया जाएगा। और तीसरे के इस्लाम से मुर्तद हो जाए तो उसकी सजा भी कत्ल है। हदीस के अंदर इसका जिक्र मौजूद है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर पर यह बात फरमाई। हजरत अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل دم ريم مسلم دم ريم مسلم يشهد ان لا اله الا الله واني رسول الله الا باحدى ثلاث। किसी भी मुसलमान का खून बहाना जायज नहीं जो शहादत देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मैं अल्लाह का रसूल हूं, मगर तीन वजह से। देखो, तीन वजह ऐसी हैं जिसकी वजह से उसका खून बहाया जा सकता है। इल्ला बी इहदा सलास, फरमाया अन नफ्सु बिन नफ्स अस्सय्यिबु ज़ानी वल मारिकु मिन अद्दीन अत्तारिकु लिल जमाअह। ये तीन बातें फरमाई। अन नफ्सु बिन नफ्स, एक तो यह है कि वो किसी को कत्ल कर दे तो उसकी जान के बदले इसकी जान ली जाएगी, इसको कहते हैं किसास, कुरान में इसका जिक्र मौजूद है। अन नफ्सु बिन नफ्स वल ऐनु बिल ऐन, आगे आगे तक आयत। दूसरी बात फरमाई अस्सय्यिबु ज़ानी, जो आदमी शादीशुदा होने के बावजूद जिना का इर्तिकाब करे उसको भी संसार कर दिया जाएगा। और अगर वो शादीशुदा नहीं है और जिना का इर्तिकाब कर बैठा तो उसके ऊपर 100 कोड़े लगाए जाएंगे। ये कुरान में साफ मौजूद है 100 कोड़े का जिक्र। और पहले आयत मौजूद थी संसारी के बारे में भी, संसारी के सिलसिले की जो आयत थी वो आयत तिलावतन मंसूख हो गई। अब उसकी तिलावत तो नहीं होती लेकिन हुक्म उसका अब भी वही, अहादीस के अंदर इसकी सराहत मौजूद है। ये इसके अंदर कहा गया अस्सय्यिबु ज़ानी। और तीसरी बात फरमाई अल मारिकु मिन अद्दीन अत्तारिकु लिल जमा, जो आदमी दीन से खारिज हो जाए, मुर्तद हो जाए और जमात को छोड़ बैठे, जमात से मुराद मुसलमानों की जमात यानी जमात इस्लाम से निकल जाए, तो वो आदमी भी काबिल है गर्दन जदनी का। यही फरमाया यहां इल्ला बिहक्किल इस्लाम, यह है हक इस्लाम। तीन चीजें इसकी वजह से किसी की जान ली जा सकती है। लेकिन ये जान लेना हर एक का काम नहीं है, ये इस्लामी हुकूमत करेगी। इस्लामी हुकूमत जहां कायम होगी और इस्लामी अहकाम का निफाज होगा तो वहां पर इस्लामी हुकूमत ये सजाएं जारी करेगी और हुदूद जारी करेगी, ताजीनात जारी करेगी। ये नहीं कि जहां पर इस्लामी हुकूमत नहीं है वहां पर कोई भी जाए और कुछ करने लगे। किसी ने जिना कर दिया, आप पकड़ के उसको कत्ल करने बैठ गए। वसीम रजवी ने एक बात यह भी कही है कि यहां हमारी हुकूमत है, यहां हुकूमत का कानून है, अब यह हुकुम आएगा तो कोई किसी को मार देगा। अरे बेवकूफ आदमी है, ये कौन कहता है कि किसी और हुकूमत में अंदर चलेगा? जहां इस्लामी हुकूमत होगी वहां एक कानून चलेगा, जहां इस्लामी हुकूमत का कानून नाफिज होगा तो उसके अंदर यह सब बातें आएगा। और वहां भी जहां इस्लामी हुकूमत हो वहां भी कोई किसी को जाके कत्ल नहीं कर सकता। वो करेंगे तो वो अदालत में जाएगा मसला, काजी फैसला करेगा। काजी के फैसले के बाद इस्लामी हुकूमत अपनी तरफ से जो उसका तौर तरीका और जो उसका निजाम और इंतजाम रखी हुई है वो उस कानून को वहां पर नाफिज करेगी। यानी कि कोई भी ऐरा गैरा नत्तू खैरा उठे और किसी को मार डाले ये तो इस्लामी हुकूमत के अंदर भी नहीं हो सकता, दूसरी हुकूमत के अंदर कैसे कोई कर डाले। ये सब बातें ना समझी की बातें। इस्लाम को समझना है, उसके अहकाम को समझना है। और एक बात यह भी जहन में रखो, इस्लामी अहकाम कई तरह के,
एक वो अहकाम है जो इंफरादी तौर पर करने के, एक वो अहकाम है जो इज्तिमाई है, और इज्तिमाई अहकाम के अंदर तंजीम होती है और उसके अंदर एक बाकायदा निज़ाम होता है और वहाँ पर वो इस्लामी हुकूमत उन अहकाम को जारी करती है। अब जैसे हुदूद व ताज़ीरात, ये हुदूद व ताज़ीरात हम भी आप भी जारी नहीं कर सकते। जिना करने वाले तो आज भी जिना कर रहे हैं, इंडिया में भी कर रहे हैं और जगह पर भी कर रहे हैं, और इसी तरीके पर पता नहीं क्या क्या हो रहा है, चोरी करने वाले चोरी कर रहे हैं। क्या किसी भी मुसलमान ने, किसी भी मौलवी साहब ने, किसी भी जो है मुसलमान काजी साहब ने, किसी भी मदरसे के मुहतमिम ने किसी का हाथ कटवा दिया? आपने कहीं सुना? अगर करेगा तो भी गलत है, हम खुद उसके खिलाफ होंगे और कहेंगे तुमको इसका हक नहीं है। अगर किसी ने जो है जिना कर लिया तो कोई मौलाना साहब उठे और उसको कत्ल कर डाले और ये कहें कि भाई इस्लाम के अंदर देखो हदीस में आया नहीं, ये जो कहा गया है इसका इसके मुखातब तो वो लोग हैं जिनको पास इसका पावर मौजूद है, जिनके पास जिस चीज का पावर होता है उन्हीं से वो खिताब होता है। जिसका पावर हमारे पास नहीं, हमारे से उसका खिताब भी नहीं है। ये बातें सब समझना है। जब हर चीज को अपनी अपनी जगह पर रख के समझा जाएगा कोई इश्काल नहीं होगा, और अगर जो है उसको हटा देंगे, मिसाल के तौर पर इंडिया में भी कानून है मुख्तलिफ चीजों का, ऐसा काम करे तो ये सजा है, ऐसा काम करे तो ये सजा है, लेकिन हुकूमत खुद कहती है और तमाम जज कहते हैं, पुलिस वाले भी कहते हैं कि ये जितना भी रूल्स और रेगुलेशन का मामला है कोई अपने हाथ में नहीं ले सकता, ये अपने हाथ में आप नहीं ले सकते। किसी ने आपको मारा, आप उसे नहीं मार सकते, आप जाओ अदालत में, वहां पर मुकदमा दायर करो, इसने मेरे साथ ऐसा किया। वो हुकूमत ए अदालत आपकी बात सुनेगी, उसकी बात सुनेगी, जो फैसला करेगी उस फैसले के मुताबिक अमल होगा। आपको किसी ने मारा, आपने मार दिया, किसी को किसी ने कत्ल किया तो उसके घर वालों ने उठ के उसे कत्ल कर दिया। इंडिया के अंदर भी ऐसा नहीं चल सकता, किसी भी दुनिया के कानून में नहीं चल सकता, और इस्लामी कानून में भी ऐसा नहीं। यह बात याद रखने की है। और वसीम रज़वी ने जो कुछ इस तरह की बातें उगली है यह दरअसल यही बात ना समझने की वजह से उगली है, या समझ कर भी वो तजाहुल आरिफाना इख्तियार कर रहा है। बहरहाल भाई एक बात तो इसके अंदर ही आई, इल्ला भी हक इस्लाम, और आगे कहा वह हिसाब अल्लाह। क्या मतलब है? अल्लाह के नबी अलैहि सलाम का एक एक जुमला कितना फिट है और किस कदर माना खेज है। देखो ऊपर फरमाया था मुझे जिहाद का हुक्म उसी वक्त तक है जब तक के कोई यूं ना कहे, ना शहादत दे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की, या नमाज ना पढ़े, जकात ना दे, तब तक। लेकिन कोई ये कर ले रहा है तो फिर मुझे हुक्म है कि हाथ ना उठाऊं, उसकी जान और माल की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी, हम नुकसान तो क्या पहुंचाए, हमारी जिम्मेदारी है कि उनके जान और माल की हिफाजत करें। अब सवाल पैदा होता है कि एक आदमी जिहाद के मौके पर जब देख रहा था कि मैं कत्ल हो सकता हूं तो उसने फौरन कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ताकि बच के भाग जाऊं। तो ये तो बच के भागने के लिए उसने कहा, तो क्या तब भी हुक्म यही है कि उसके ऊपर हाथ ना उठाओ? अल्लाह के नबी कहते हैं हां मुझे यही हुक्म है। अब रहा कि उसके दिल में तो ईमान नहीं है, अल्लाह के नबी कहते हैं हिसाबुहुम अलल्लाह, उसका मामला तो अल्लाह के हाथ में, मुझे तो यही हुक्म है। अगर कोई ऐन जिहाद के मौके पर भी ला इलाहा इल्लल्लाह कह लेता है तो फिर हम उसके ऊपर हाथ नहीं उठा सकते। मैंने पहले कह दिया है कि यह आम हुक्म नहीं है, ये तो जिहाद का हुक्म है। देखो यहां भी जिहाद ही की बात अल्लाह के नबी ने की, उमिर तू अन उकातिला, उमिर तू अन अक्तुला नहीं फरमाया, उमिर तू अन उकातिला फरमाया। कत्ल में मुकातले में बड़ा फर्क है। कितने लोग हैं जो नहीं समझ रहे हैं, क्या करें? अजीब दिल को दर्द होता है कि कितनी साफ साफ बातें,
देखो एक है लफ्ज़े कत्ल, एक है लफ्ज़े किताल या मुकातला। आप जानते हैं मुकातला और किताल बाबे मुफालस से आता है, कातला युकातिलु मुकातलतन व कितालन, और एक है कतला यक्तुलु। दोनों बड़े अलग अलग बाबों से हैं, अलग अलग माने रखते हैं। कत्ल के माने हैं मार देना, किताल के माने हैं लड़ाई करना, जिहाद करना, और लड़ाई और जिहाद में दोनों तरफ से जो है बात चलती है, इसके अंदर इश्तराक होता है। बाबे मुफालस से जो आता है उसके अंदर इश्तराक होता है, आपको मालूम। इसीलिए अल्लाह के नबी ने यहां ये नहीं कहा उमीर तु अन उक्तलन अन अक्तुलन नास, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों को मारता रहूं, तलवार लेके फिरता रहूं, जो जो मिले मारता जाऊं। कितने बेवकूफ हैं वो लोग जो अल्लाह के नबी की बात को नहीं समझते और ऐसी बातें उड़ाते रहते हैं। वो कातिलू के माने आते हैं किताल और जिहाद, इसका मतलब है कि वो हमसे लड़ रहे हैं, हम उनसे लड़ रहे हैं, आमना सामना है और दोनों तरफ से तगाफर चल रहा है। वहां भी अल्लाह के नबी कहते हैं, यही वो लफ्ज में इस्तेमाल कर रहा था और आपको मुतनब्बे किया कि लफ्ज याद रखो, यहां पर समझ लीजिए उसकी तफसीर क्या है। मैंने तर्जमा किया उमिर तु अन नुकातिल नास, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं उसी वक्त तक लोगों से किताल व जिहाद करूं। कब तक? हत्ता आ रहा आगे, ये हत्ता आ रहा है खुद बता रहा है कि ऊपर कुछ है ना। हत्ता के माने जब तक के कब कहते हैं, जब सवाल पैदा होता है कब तक, है ना, जब तक कब तक का सवाल का जवाब है। इसलिए वो जुमला वहां बढ़ाया उसी वक्त तक। किस वक्त तक? हत्ता यशहदू। तो ऐन जिहाद का मौका हो, लड़ाई चल रही हो, ऐसे मौके पर भी मुझे किसी के ऊपर हाथ उठाने का और किसी के साथ किताल का उसी वक्त तक हुक्म है जब तक कि वे जुमले ना बोले और ऐसा ना करें। तो आम हालात में नहीं है ना, कोई तगाफर है ना कुछ है, वो अपना मंदिर को जा रहे हैं, कोई चर्च को जा रहा है, वो अपना कुछ कर रहा है, हम अपना कुछ कर रहे हैं, कोई गड़बड़ नहीं, अपनी अपनी जगह पर चल रहे हैं, जैसे कि उमूमी तौर पर फिजा होती है। अब यहाँ ये हुक्म नहीं है, ये उम्र तो अल्लाह के नबी यहाँ के लिए नहीं बोल रहे, ये कितालो जिहाद के मौके की बात बोल रहे, और वही बात कुरान ने भी कही थी जैसे कि मैंने आपको तफसील सुना दी थी। रहे आम हालात, उसके अंदर किसी को मारने की इजाजत नहीं है, उसके अंदर तो आप रवादारी से रहें, एक दूसरे के साथ अच्छा सलूक करें, और जो आपके खिलाफ नहीं है, जो आपको सताता नहीं है, जो आपको तकलीफ नहीं देता है, जो आपके घरों से आपको नहीं निकालता है, उसके साथ आप हुस्ने सलूक का मामला करें। कुरान करीम की आयतें वाजे तौर पर मौजूद हैं, ये सब आयतें अपनी अपनी जगह पर फिट हैं। जब लोग अपनी जगह से उसे हटा देते हैं तो फिर वहीं से सारा मामला खराब हो जाता है। कहीं की बात कहीं लगा दी, कहीं की बात कहीं लगा दी। देखो कुरान करीम साफ तौर पर कहता है ला यनहाकुम अल्लाह अनिल लजीन लम युकातिलुकुम फिद्दीन वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम अन तबरुहुम व तुक्सितु इलैहिम इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन इन्नमा यनहाकुम अल्लाह अनिल लजीन कातलुकुम फिद्दीन व अखरजुकुम मिन दियारिकुम व ज़ाहरु अला इखराजिकुम अन तवल्लु। अल्लाह ने दो किस्में कर दी कुफार की। फरमाया कि अल्लाह तुम्हें मना नहीं करता उन लोगों से जो कि तुम्हारे साथ दीन के मामले में किताल नहीं करते, तुम्हारे से लड़ाई नहीं करते, लम युकातिलु वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम, और जो तुम्हें तुम्हारे घरों से निकालते नहीं, उन्हें कहते यहां से चले जाओ, यहां से दफा हो जाओ, और किताल नहीं करते, ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह तुम्हें मना नहीं करते। किस बात से मना नहीं करते? अंतबरुहुम तुक्सितु इलैहिम, कि तुम कि उनके साथ में एहसान और सुलूक का मामला करो, भलाई का मामला करो, और उनके साथ जो है इंसाफ का मामला करो।
अल्लाह इससे तुम्हें मना नहीं करते, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सिदीन, अल्लाह तो इंसाफ करने वालों और अच्छाई करने वालों को पसंद करते। हाँ, मना किसके बारे में है? कहते हैं अल्लाह मना करता है उनको, उनके बारे में जो तुम्हारे से दीन के बारे में किताल व जिहाद करते हैं और तुमको तुम्हारे घरों से निकालते हैं और तुम्हारे घरों से तुम्हारे निकालने पर एक दूसरे की मदद करते हैं, वज़ाहरू अला इखराजिकुम, उनके बारे में अल्लाह मना करते हैं, अंतमल्लहुम, कि तुम उनसे दोस्ती गांठो, ये दोस्ती उनसे नहीं गांठ सकते। देखा कितना साफ हुक्म है। अब इतने साफ हुक्म के बावजूद ये कैसे समझा जा सकता है कि इसमें हदीस में कहा जा रहा है कि बस जो मिले मार दूं, या कुरान कहता है वक्तुलु वक्तुलुल मुश्रिकीन हैसु वजदतुमूहुम, जहां कोई मुश्रिक मिले कत्ल कर दो। अरे जहां मिले का मतलब है मैदान जिहाद में, जब तगाफर चल रहा हो, जब ऐसा मौका आ गया हो, वहां के लिए कहा गया है, आम हालात के लिए नहीं कहा गया है। ये बात अच्छी तरह समझना है, समझाना भी है, वाजे करना है, वाजे रहना है, दोस्तों के सामने इसकी वजाहतें करते रहना है ताकि गलत फहमियां दूर हो और इस्लाम के बारे में जो गलत अंदाज से लोग पेश करते हैं इस्लाम को, तो उनकी अकल दुरुस्त हो। अगर वो अपनी अकल दुरुस्त नहीं कर लेते तो कम से कम जिनकी अकल उनकी वजह से खराब हो रही है वहां दुरुस्त हो जाए। तो भाई ये बात थी, इसको अर्ज कर दिया। तो हिसाब हूं अल्लाह का मतलब समझ में आ गया। अल्लाह के नबी कह रहे मुझे तो इतना ही हुक्म है कि जब कोई ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले, ईमान कबूल कर ले, उसके दिल में क्या है क्या नहीं मैं तो झांक के नहीं देख सकता, वह मामला तो अल्लाह पर है। जब कयामत में हो जाएगा अल्लाह उसके साथ जो करना है वो करेगा। दिल में ईमान है तो उसे मोमिनों में शुमार करेगा, दिल में ईमान नहीं है और सिर्फ झूठ के तौर पर उसने कहा, अल्लाह उसका बदला देगा जो कुछ देना है। लेकिन हम तो दुनिया के अंदर उसके साथ यही सुलूक करेंगे जो मुसलमानों के साथ हमारा सुलूक हुआ करता है। वह हिसाब हूँ अल्लाह, यह है आयत का, इस हदीस की और आयत की तशरीह। इस आयत की और हदीस की तशरीह के बाद यहां पर मुतअद्दद अबहास है। सबसे पहली बहस तो यहां पर यह है कि हदीस अब्दुल्ला बिन उमर से है और आपको यह मालूम होगा कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया तो आपके विसाल के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक को खलीफा बनाया गया और आपकी खिलाफत के इब्तिदाई दौर में कुछ लोग वो हुए जो ज़कात देने के मुनकिर हो गए या मुर्तद हो गए। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उन लोगों से जिहाद करना चाह रहे और आपने कहा अयुन कसुब दीन वाना है, क्या दीन में कुछ कमी की जाए और मैं जिंदा रहूं? ऐसा नहीं हो सकता। उन्होंने जिहाद का तहिया कर लिया लेकिन जब मशवरा किया हजरत सहाबा से तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु और बाज़ दीगर सहाबा इकराम उनकी राय इसके खिलाफ थी। उन्होंने कहा नहीं, इनसे जिहाद नहीं कर सकते। दोनों के दरमियान में काफी बातचीत चलती रही। रिवायतों में आता है कि जब यह बातचीत चल रही थी तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु हदीस का हवाला दे रहे थे, कह रहे थे कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि आपने फरमाया उमिरतु अन उकातिल अन्नास हत्ता यशहदू अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह फैजा फअलू ज़ालिका असमु मिन्नी दिमाहुम व अमवालहुम। इसके अंदर अकामुस्सला व ज़कात नहीं है। इतनी हदीस उन्होंने सुनाई और कहा कि अल्लाह के नबी तो ये कह रहे हैं कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही दे
उनसे जिहाद का मुझे हुक्म नहीं है। अब ये लोग जो जकात नहीं देने की बात कर रहे हैं, वो तो मुसलमान हैं, जकात नहीं दे रहे, लेकिन बहरहाल ईमान तो उनके पास मौजूद है और वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मानते, तो फिर इनसे आप जिहाद कैसे कर सकते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह अनु ये हदीस बयान करके हजरत अबू बकर सिद्दीक को सुना रहे थे और उनके नुक्ते नजर से इख्तलाफ कर रहे थे। अब यहां सवाल यह है कि जो हदीस हम पढ़ रहे हैं अभी बुखारी में, ये उमर के बेटे अब्दुल्लाह बिन उमर से है, तो जब इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी से अकामुस्सला युकीमुस्सला वयूतुज़्ज़का भी आया है, हजरत उमर ने उसको नहीं सुना था। अल्लाह के नबी से जब उन्होंने हदीस सुनी तो अल्लाह के नबी ने इतना फरमाया था, हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, लेकिन इब्ने उमर ने सुना है तो उसके अंदर ये इजाफा मौजूद है युकीमुस्सला वयूतुज़्ज़का। तो फिर इब्ने उमर ने अपने वालिद को क्यों नहीं बताया कि हजरत आपने तो नहीं सुना है, मैंने सुना है, देखिए अबू बकर की राय ठीक है, अल्लाह के नबी ने यह कहा था जो शहादत है इनका इकरार करे उसको महफूज रखा जाएगा, जो नमाज पढ़े जो जकात दे। अब ये लोग जकात का इनकार कर रहे हैं तो फिर इनसे भी जिहाद हो सकता है ना। हजरत इब्ने उमर को हदीस मालूम थी तो उन्होंने यह हदीस उनको क्यों नहीं सुनाई, ताकि मामला साफ हो जाता। यह अलग बात है कि बाद में हजरत उमर रजी अल्लाह उन्होंने अपने नुक्ते नजर से जो इख्तलाफ उनको था उससे रुजू कर लिया था और वो सिद्दीक अकबर के नुक्ते नजर से मुत्तफिक हो गए थे, वो अलग बात है। लेकिन सवाल यह है कि अब्दुल्ला बिन उमर ने यह हदीस उनको उस वक्त क्यों नहीं सुनाई, इसके जवाब दिए गए हैं। एक जवाब यह दिया गया है कि हो सकता है कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर उस वक्त वहां मौजूद ना हो, अगर वो मौजूद होते तो याद दहानी कर देते कि हां मैंने ये सुना है। और एक इम्कान यह भी है कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर वहां मौजूद हो लेकिन उनको इस्तेहजार ना हुआ हो उसका, ये भी इम्कान है, लेकिन ये इम्कान बईद है, पहला इम्कान अकरब है, इसलिए कि सारे सहाबा थोड़ा ही वहां जमा थे और फिर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर उमर के लिहाज से छोटे सहाबा में शामिल थे, इसलिए हो सकता है कि बड़े बड़े सहाबा की वो मजलिस हुई हो इसके अंदर इनको शमूलियत ना हुई हो, ये इस सवाल का जवाब हो गया। उसके बाद अहम तरीन बहस यहां पर यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जब यह वाकया इर्तिदाद का पैदा हुआ था तो हजरत सिद्दीक अकबर और हजरत उमर के दरमियान में मुनाजरा हुआ, जैसे कि अभी मैंने अर्ज किया आपके सामने। तो ये किन लोगों से जिहाद के बारे में बहस हो रही थी, अगर हम मानते हैं कि ये उन लोगों से बहस हो रही, उन लोगों के बारे में बहस हो रही थी जो जकात के मुनकिर थे, तो जकात का मुनकिर तो काफिर होता है बिल इत्तेफाक, तो उसमें बहस की क्या वजह थी। जैसे एक आदमी नमाज का इनकार करता है कि नमाज नहीं तो काफिर हो जाता है, दीन के किसी भी जरूरी चीज का इनकार करता है तो काफिर हो जाता है, फराइज का इनकार करता है तो काफिर हो जाता है। तो जकात का इनकार करने वाले थे अगर वो लोग, तो उनके बारे में क्या बहस थी, क्यों बहस थी? और अगर ये लोग जकात का इनकार नहीं कर रहे थे तब भी सवाल पैदा होता कि बहस की क्या बात थी, इनकार नहीं कर रहे थे तो फिर वो मोमिन हुए और मोमिन से जिहाद नहीं हो सकता, तो सिद्दीक अकबर को इनसे जिहाद करने पर इसरार क्यों था। और अगर पहली सूरत थी
यानी वो मुनकिरे ज़कात थे, तो हजरत उमर को क्या इश्काल था उनसे जिहाद करने के बारे में? यह सवाल पैदा होता है। इस सवाल का जवाब यह है कि असल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद वहां लोगों की कई किस्में हो गई थी। बाद उलमा ने 5 किस्में और बाद लोगों ने 4 किस्में बयान की। एक किस्म और ज्यादातर यही लोग थे जो दीन पर मुस्तकीम थे, इस्तकामत के साथ डटे हुए थे, जमे हुए। और एक छोटी जमात वो थी जो मुतजब्जब थी, ला इलाहा उलाई वला इलाहा उला। वो इंतजार में थे कि देखो क्या सूरत हाल पैदा होती है, जिधर का पलड़ा भारी होगा हम उधर चले जाए। ये मुतजब्जब लोग थे। तीसरे वो लोग थे जो जकात के मुनकिर थे और कहते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के जमाने तक जकात का हुक्म था, आपके पास जकात का हुक्म नहीं। और चौथे वो लोग थे जो दीन से मुर्तद हो गए थे, यानी मुतलकन दीन को छोड़ दिए थे। मुर्तदीन व मुनहरिफीन अनिद्दीन, ये 4 किस्में थी। बाजों ने 4 किस्में बयान की। बाजों ने आखिरी किस्म को 2 किस्मों में तकसीम किया है। ये मुर्तदीन और मुनहरिफीन दीन 2 किस्म के थे। एक वो थे जो अपने आबाई दीन की तरफ चले गए थे, जिधर से आए थे उधर ही लौट गए। एक वो थे जो नई नबुवत काजिबा के साथ जुड़ गए थे, जैसे कि अस्वद अंसी के साथ या मुसैलमा कज़्ज़ाब के साथ। तो ये लोग दीन इस्लाम से तो फिरे लेकिन अपने दीन की तरफ नहीं गए, बल्कि किसी और दीन की तरफ चले गए। तो ये 2 किस्में हो गई। इस तरह ये 5 किस्में हो गई। ये जो मुनाजरा हुआ था हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अनु के दरमियान में, ये मुनाजरा मुनकिरीन ज़कात के बारे में हुआ था। सब किस्मों के बारे में नहीं था ये, यानी जो मुर्तद हो गए, मुनहरिफ हो गए, दूसरे लोगों के साथ जाके जुड़ गए या अपने दीन की तरफ लौट गए, उनके बारे में तो इत्तेफाक था कि उनसे तो जिहाद हो सकता है। लेकिन इख्तलाफ जो हुआ था वो सिर्फ मुनकिरीन की जो जमात थी, मुनकिरीन ज़कात की, उनके बारे में था। मगर इस पर भी सवाल पैदा होता है कि जब वो मुनकिर ज़कात थे तो इस पर सवाल क्या था, इसके ऊपर इश्काल क्या था? जो मुनकिर ज़कात है वो इसी तरह मुनहरिफ दीन है जैसे कि कुल दीन को नहीं मानने वाला। कुल दीन को ना मानने वाला या दीन की किसी एक बात को ना मानने वाला, दोनों तो बराबर है। तो फिर इख्तलाफ क्यों हुआ? इसका जवाब अल्लामा रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ने दिया है। लामियुद्दरारी में उनकी तकरीर के अंदर यह जवाब वाक़ हुआ है। उन्होंने फरमाया कि मुनकिरीन ज़कात की 2 किस्में थी। एक वो जो मुतलक फर्जियत ज़कात के मुनकिर थे, दूसरे वो मुनकिर थे जो ज़कात के मुनकिर नहीं बल्कि इस्लामी हुकूमत को ज़कात की अदायगी के मुनकिर थे। बात समझ में आ रही है? एक वो थे जो कहते थे ज़कात ही खत्म हुजूर के बाद, ये मुनकिरीन ज़कात थे। लेकिन एक वो थे जो कहते थे भाई ज़कात तो है लेकिन इस्लामी हुकूमत को जो दिया जाता था हुजूर के जमाने में, हम वो नहीं देंगे, हम अपनी तरफ से दे लेंगे ज़कात, इस्लामी हुकूमत को देने के मुनकर थे। ये इख्तलाफ इसके बारे में हुआ था। हजरत अबू बकर सिद्दीक का ख्याल ये था कि ये लोग मुनकिरीन ज़कात तो नहीं है लेकिन इस्लामी हुकूमत को ज़कात अदा करने के मुनकिर है और इस्लामी हुकूमत के कानून से बगावत कर रहे हैं, और इस्लामी हुकूमत के कानून से बगावत करने वालों के साथ भी जिहाद किया जा सकता है। इसी के बागी हुए, इस्लाम के बागी नहीं लेकिन इस्लामी हुकूमत के बागी,
और हुकूमत इस्लामिया के बगावत करने वालों के साथ भी जिहाद होता है। लेकिन हजरत उमर का और बाज दूसरे सहाबा का नुक्ते नजर यह था कि अगरचे इस्लामी हुकूमत से बगावत करने वालों के साथ जिहाद किया जा सकता है, लेकिन ये लोग एक तो मुसलमान हैं और अभी करीब में हुजूर के ज़माने में इस्लाम लाए हुए हैं, और इसकी वजह से इनके अंदर अभी तक जमाव नहीं है, और जमाव ना होने की वजह से अभी इनको मौका देना चाहिए। धीरे धीरे इनके अंदर बातें आती जाएंगी। ये था असल में इख्तलाफ। ये जवाब हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ने दिया है। बहरहाल एक सवाल तो ये था, उसका जवाब आपके सामने आ गया। दूसरी बहस यहां पर यह है कि इस हदीस से मालूम होता है कि जो भी ला इलाहा इल्लल्लाह का कायल हो वो मासूमुद्दम और मासूमुल माल होता है, और जो ला इलाहा इल्लल्लाह का कायल नहीं वो मासूमुद्दम और मासूमुल माल नहीं। इससे किस में है ना, उमिरतु अन उकातिल अन्नास हत्ता यशहदू। जो लोग ये मानेंगे वो तो असमु मिन्नी दिमाहुम व अम्वालहुम में दाखिल, और जो ये नहीं मानेंगे वो मासूमुल मासूमुद्दम या मासूमुल माल नहीं। तो अब सवाल ये पैदा होता है, तो क्या जिम्मी को भी मारा जा सकता है और मुआहिद को भी मारा जा सकता है? सवाल समझ में आया नहीं आया? जिम्मी वो होता है जो इस्लामी हुकूमत के मातहत टैक्स अदा करके जिंदगी करता है। मुआहिद वो होता है जिसका इस्लामी हुकूमत से मुआहदा हो चुका होता है, और जिम्मी को और मुआहिद को दोनों को इस्लाम में तहफ्फुज मिलता है। लेकिन हदीस के अल्फाज ये बता रहे कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का कायल होगा उसकी शहादत देगा वो तो मासूमुद्दम और मासूमुल माल होगा, और जो नहीं होगा वो मासूमुद्दम और मासूमुल माल नहीं होगा। जाहिर है कि जिम्मी भी ईमान वाला नहीं होता, मुआहिद भी ईमान वाला नहीं होता, तो क्या उनको भी मासूमुद्दम और मासूमुल माल नहीं करार दिया जाएगा? अल्लामा तीबी ने इसका जवाब दिया है और लोगों ने भी इसका जवाब दिया है। अल्लामा तीबी शारह मिश्कात ने इसका एक जवाब तो यह दिया है कि मुमकिन है कि हदीस इब्तिदाई दौर की हो, जबकि अभी जिम्मियों और मुआहिदीन के अहकाम नाजिल नहीं हुए थे। जब जिम्मियों और मुआहिदीन के अहकाम आ गए तो उसने हमको बताया कि जिम्मी का भी एहतराम है और जिम्मी से भी छेड़छाड़ नहीं होगी, बल्कि उसके जान और माल का तहफ्फुज इस्लामी हुकूमत की जिम्मेदारी। और इसी तरीके पर मुआहिदीन जिनका इस्लामी हुकूमत से मुआहदा हो जाता है तो मुआहदे की मुद्दत तक उनसे भी कोई छेड़छाड़ नहीं होगी, और उनके साथ भी वही मामला होगा जो दूसरे मुसलमानों के साथ में होगा। तो लिहाजा यह हदीस इब्तिदाई दौर की समझी जाए जबकि अभी मुआहिदीन और जिम्मियों के अहकाम नाजिल नहीं हुए। दूसरा जवाब अल्लामा तीबी ने यह दिया है कि यह भी इम्कान है कि इस हदीस के अंदर अन्नास का जो लफ्ज है यह आम है लेकिन मखसूस मिनहुल बाज है, आम मखसूस मिनहुल बाज। जब ये आम है लेकिन मखसूस हो गया बाज लोगों के एतबार से, तो इसके अंदर से जिम्मी और मुआहिद अलग कर लिए, उकातिलुन्नास, लेकिन इन दो को छोड़कर, इन दो को छोड़कर ये माना हुआ। तो लफ्ज तो आम है नास का, लेकिन मुराद ये है कि इसके अंदर जिम्मी और मुआहिदीन दाखिल लेंगे। और तीसरा जवाब ये दिया है
कि यहां जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उकातिल अनुकात उमिर तो अनुकातिल अन्नास हत्ता यशहदू ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व युकीमुस्सला व युतुज़्ज़का। इसका खुलासा यह है कि मुझे हुक्म दिया गया है जिहाद का उसी वक्त तक जब तक के ये शहादत न दे, इकामत सलात न करें, जकात अदा न करें। और यहां इकामत सलात और ईताए जकात और शहादत शहादतें, इसका जो जिक्र अल्लाह के नबी ने किया है, इससे मुराद है गलबे इस्लाम। क्या मुराद है? गलबे इस्लाम, यानी मुझे हुक्म जिहाद का उसी वक्त तक है जब तक के इस्लाम गालिब ना हो। और इस्लाम गालिब आ गया तो फिर उसके बाद रहे लोग हमारे पास कोई बात नहीं। इस्लाम को गलबा होगा, सियासी गलबा होगा, उसके साथ दूसरे लोग मुआहिद बनकर रहे या जिम्मी बनकर रहे, हमें उनसे उनके ईमान और उनके अकीदे के बारे में कोई छेड़छाड़ का हुक्म नहीं। इसीलिए इस्लामी हुकूमत के दर के अंदर दूसरे लोग रह सकते हैं, आराम से रहो, ठाट से रहो और जो है अपने दीन के ऊपर रहो, और उनको उनकी मंदिरे या उनके चर्चे या उनके माहिद बनाने का भी की इजाजत भी दी जाती है और उनको इसमें छूट दी जाती है कि वो जो चाहे करे अपने दीन और मसलक के मुताबिक, और अपना खाना अपना पीना और अपनी मुख्तलिफ किस्म की चीजें वो आजादी के साथ में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए हुक्म दिया गया, फुकाह ने भी लिखा है कि अगर गैर मुस्लिमीन है तो उनको शराब पीने की इजाजत होगी, हाँ दुकान खोलने की इजाजत नहीं होगी। जैसे कि दुकान खोलेंगे तो दूसरे भी पिएंगे, लेकिन वो कहीं से भी फराहम कर ले या बना के पी ले तो हम उनको मना नहीं कर सकते, इसे कि उनके मसलक के मुताबिक हो जाए। इसी तरह अगर वो खिंजीर खाते हैं, खिंजीर खाने की इजाजत होगी। बल्कि फुकान ने यहां तक लिखा जैसे हमारे यहां बकरी का हुक्म है वैसे उनके यहां उसका हुक्म है, हम कोई छेड़छाड़ नहीं करें। तो इसका मतलब यह है कि जब दीन को गलबा हो जाए तो ये लोग रहे, कोई मुजायके की बात नहीं। तो कहते हैं कि ये दीन का गलबा दो शक्लों में जाहिर होता है। एक ये शक्ल है कि कोई ईमान कबूल कर ले, गलबा हो गया कि नहीं हो गया। दूसरी शक्ल ये है कि कोई जिम्मी बनकर रहे या मुआहिद बन जाए कि भाई मैं अपने दीन पे रहूंगा लेकिन आपके मुल्क में रहूंगा, टैक्स अदा कर दूंगा। ये कोई कहे कि हम आपके साथ में मुआहदा करते हैं, हमारे मुल्क का आपके मुल्क के साथ में मुआहदा है। तो इस तरह अगर है तो गलबा हो गया। तो यहां पर मतलब यह है कि मुराद है गलबे इस्लाम, और गलबे इस्लाम दो शक्लों में जाहिर होता है। एक शक्ल यह है कि कोई ईमान कबूल कर ले, यह गलबे की आला दर्जे की शक्ल है। और दूसरी शक्ल यह है कि कोई जिम्मी बनकर या मुआहिद बनकर रहे तो यह भी गोया इस्लाम का गलबा ही है। इसे हदीस अपनी जगह पर आम है, यह मुख्तलिफ जवाब दिए गए। यह हुई दूसरी बहस। इसके बाद और दो बहसें मौजूद हैं जो इंशाअल्लाह कल अर्ज की जाएगी। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।